हेलो बच्चों, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल की जो 835 पोस्ट पे साल 2022 में वैकेंसी निकाली गई थी, जिसका एग्ज़ाम ऑलरेडी हो चुका है और उसके टाइपिंग टेस्ट के एडमिट कार्ड यानी कि कॉल लेटर्स जो है वो अपलोड कर दिए गए हैं। तो ठीक है, आप लोगों का एडमिट कार्ड आ चुका है, ठीक है ना, टाइपिंग टेस्ट के लिए। तो जो जो लोग एग्ज़ाम क्वालिफाई किए हैं वो अपना टाइपिंग टेस्ट का जो कॉल लेटर है, जो एडमिट कार्ड है, वो डाउनलोड कर सकते हैं। और अपनी जो टाइपिंग है आप लोग अच्छे से अभी से प्रिपेयर कर लीजिए। और एडमिट कार्ड आ चुका है, एग्ज़ाम जो है टाइपिंग टेस्ट का बहुत जल्द आप लोगों का जो है कंडक्ट करा लिया जाएगा। जिस चीज़ का भी नंबर आया है उसको बेस्ट ऑफ लक हमारी तरफ से।